दोस्तों आप सभी को नमस्कार और मेरा नाम डॉक्टर के साहू है। और आज हम चर्चा करेंगे कफ किलर के बारे में। नेट सर्फर का एक नया प्रोडक्ट है, बेहतरीन प्रोडक्ट है। डॉक्टर के साहू यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। और जैसे ही नया प्रोडक्ट आएगा हम बिल्कुल इसके बारे में चर्चा करते रहेंगे, और जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको बिल्कुल ताज़ा और नया मिलते रहेगा, और इस प्रोडक्ट के बारे में और हम चर्चा करते रहेंगे। तो इसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं दोस्तों। यह है कफ के लिए, खांसी के लिए, बार बार खांसी आते रहता है, सूखी खांसी है या आपका सीने में जलन हो रहा है, इन सभी के लिए इसका आप उपयोग कर सकते हैं। अगर छोटा बच्चा है तो इसको 2.5 ml इसमें दिया हुआ है, सबसे नीचे यहाँ तक आप दे सकते हैं। अगर उससे बड़ा बच्चा है आपका 10 वर्ष का तो इसमें आपका 5 ml दे सकते हैं। अगर उससे अधिक है या यंग है तो अधिक उम्र के बच्चों, बड़े बच्चे हैं या बड़े हैं उनके अधिक उम्र है उनको भी आप दे सकते हैं, वो 10 ml। तो इसको 3 बार आप दे दीजिए। अगर रात में और खांसी आ रहा है तो आप इसको और दे सकते हैं, मतलब 4 बार आप इसको दे सकते हैं। और यह एक बेहतरीन रिजल्ट लाने वाला प्रोडक्ट है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।